दोस्तों अगर आपके सब्सक्राइब नहीं बैठ दिए तो आपने सही वीडियो पे क्लिक करें, इस वीडियो को एंड तक देखना एंड एक और वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपना गूगल ओपन करना है। देन दोस्तों गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है कीबोर्ड टूल IO। देन यहाँ पे सर्च करने के बाद इसे सर्च करना है। फर्स्ट नंबर वाली वेबसाइट आपको यहाँ पे दिख जाएगी दोस्तों, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। देन क्लिक यहाँ पे आपको अपना जो टाइटल है वो यहाँ पे आपको डालना है दोस्तों। जैसे मेरा टाइटल है सब्सक्राइब कैसे बढ़ाए। डालने के बाद यहाँ पे आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे से सर्च करना है। सर्च देन यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा दोस्तों, काफ़ी सारी ऐसे जो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे टैग डिस्क्रिप्शन मिलेंगे, जिन्हें आप अपने टैग और डिस्क्रिप्शन में डालने के बाद अगर फिर भी आपकी वीडियो वायरल ना हो तो कहना दोस्तों। शायद ही उम्मीद करता हूँ यह वीडियो जानने के बाद